हेलो दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सिवाटो। हमने उस वाले वीडियो में देखा था क्रैंक को फिट किया हमने और क्लच प्लेट को कैसे फिट किया जाता है, इस सब चीज़ों को हमने इस इंजन में बताया। अब इस वाले वीडियो में हम बताएंगे इसके आगे का, मतलब रिंग पिस्टन को कैसे सेट करते हैं, ब्लॉक में, हेड में, वाल को कैसे लगाते हैं। ठीक है, तो आइए रिंग को लगाते हैं पिस्टन पे। ये रहा हमारा ब्लॉक, ये रहा हमारा पिस्टन। ठीक है, सबसे पहले हम पिस्टन में लॉक को लगाएंगे। अपना वो यहाँ से पिस्टन की पिन लगती है, यहाँ पे इस लॉक को लगाएंगे। लॉक हमारा लग गया। ये इन वाले निशान जो है, इन वाला, ये कार्बोरेटर की साइड पे रहेगा। मतलब हमारे इंजन में कार्बोरेटर इस जगह पे रहता है, तो हमें ये इन वाले निशान को ऊपर रखना है। ठीक है, ऐसे ही हमें ब्लॉक में पिस्टन को लगाना है, ऐसे नहीं पलट के लगा देना, हमें ऐसे ही लगाना है, इन वाले निशान को ऊपर रख के। सबसे पहले हम ये रही अपनी ऑयल स्पेंडर रिंग, इसको लगाएंगे। इसका कट जैसे हमारा इनका निशान ये रहा, इसका कट हम यहाँ पे रखेंगे, जहाँ से हम पिस्टन की पिन को लगाएंगे। उधर हमारा लॉक लग चुका है। ये रहा हमारा हेल्पर, इसको आपको ऐसे चेक करना है, जो नीचे की तरफ भाग रहा है। ये ऐसे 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 दबाएंगे, ये नीचे की तरफ भाग रहा है, तो इसको नीचे ऐसे ही लगाएंगे, ऐसे पलट के नहीं लगाएंगे। तो इसका पहले ऑयल स्पेंडर रिंग का कट यहाँ पे, पहले वाले हेल्पर का कट यहाँ पे रखेंगे। हमारा पहला हेल्पर लग गया, अब दूसरे वाले को लगाएंगे। इसको भी ऐसे चेक करेंगे। अब ये पहला वाला कट यहाँ पे, इनका निशान है यहाँ पे, पहले वाले हेल्पर कट। अब दूसरे वाले का इसका सीधा अपोजिट रहेगा। ठीक है, यहाँ पे ये रही हमारी कंप्रेसर रिंग टॉप 2, इसका कट हम यहाँ पे रख देंगे, यहाँ पे। अपनी रही है टॉप 1, इसका कट यहाँ पर रख देंगे। सारी रिंग हमारे पिस्टन पे लग गई। इंजन ऑयल हमने पिस्टन पे भी लगा लिया और ब्लॉक में भी लगा लिया। ठीक है, अब इसको आराम से इन वाले निशान को ऊपर रख के ऐसे लगा देंगे। पिस्टन हमारा ब्लॉक में लग गया। ठीक है, अभी ब्लॉक तो हमारा हो गया कंप्लीट, ब्लॉक हमारा हो गया कंप्लीट। अब हेड को तैयार। अब इस वाले में सारे पार्ट्स को लगाएंगे।
तभी जाके हमारा इंजन पूरा होगा कंप्लीट। इसमें कुछ काम खराद का होता है, हमने कई वीडियो में बताया, तो वो सब हमने करा लिया है। ठीक है, नई गाइडें लग गई हैं इसमें, वाल हमारा ग्राइंड भी हो गया है। इसमें रहता है 2 वार्सल छोटे छोटे, एक ही जैसा रहता है दोनों में। एक एक वार्सल इसमें लगता है, वो लग गया है इसमें। अब दूसरा क्या सामान लगेगा, ये वाल सील। वाल सील को हम इसमें लगाएंगे। हमने वार्सल लगा दिया, वाल सील को लगा दिया यहाँ पे, पहली वाली यहाँ पे और दूसरी वाली यहाँ पे। उसके बाद लगाएंगे वाल को। वाल हमारा आप देख सकते हैं ऊषा कंपनी का है, यहाँ पे यू लिखा हुआ है, जो कि अच्छा वाल होता है। आपको जो भी पार्ट्स लगाना है एकदम जेन्युइन। थोड़ा सा इंजन ऑयल लगाएंगे वाल में, बड़े वाले वाल को यहाँ पे लगा देंगे, छोटे वाले वाल को यहाँ पे लगा देंगे। ठीक है, ये रही हमारी 2 स्प्रिंग। ठीक, 2 लगती है इसमें, एक बड़ी रहेगी, एक बीच में छोटी। इसको हम ऐसे डाल देंगे। ये अपने काटर इसमें ऐसे फंसाएंगे। एक को फंसा लिया हमने, दूसरी भी फंसाएंगे और इसके ऊपर रख देंगे। यहाँ पे लगा दिया हमने काटर को। अब ऐसे पलक पानी में कपड़े को फंसाएंगे, ऐसे दबा देंगे। बैठ गया, पहले वाला हमारा वाल लग गया। अब जैसे इसको लगाया हमने, उसी तरह इस वाले वाल को भी हम लॉक कर देंगे। हमारा इसमें दोनों वाल लग गए हैं बढ़िया से। ठीक है, अब इसके बाद इस वाले पार्ट्स को, मतलब केम शाफ्ट को इसमें लगाएंगे। हमने केम शाफ्ट में दोनों बेयरिंग लगा दिया है न्यू। अगर बेयरिंग में थोड़ा सा भी चाल रहे केम शाफ्ट के, तो आपको चेंज कर देना है। अगर नहीं चेंज करेंगे तो टाइपिट हरदम आवाज़ करती रहेगी। हमने बेयरिंग को लगा दिया, इसमें थोड़ा सा इंजन ऑयल को डालेंगे, इस वाली बेयरिंग में भी डालेंगे और यहाँ पे लगा देंगे। हमारी केम शाफ्ट लग गई। अब केम शाफ्ट भी हमारा लग गया। अब लगाएंगे राकर को। राकर में आपको इस वाले रोलर को चेक करना है। ये साइड प्ले रहना चाहिए, ये वाला प्ले, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ऐसे ऊपर वाला प्ले नहीं रहना चाहिए। तो इसको हम यहाँ से ऐसे डाल देंगे। ये रही हमारी पिन राकर की। ये दोनों बराबर होती हैं, किसी भी तरफ लगा सकते हैं, लेकिन इसमें एक तरफ चूड़ी होता है। देखो इधर हम बुल ऐसे नट को लगाएंगे, ये फंस गया। इस तरफ चूड़ी नहीं रहता है, यहाँ पे नहीं कसेगा। तो हमें ये जिस तरफ से फंसता है, ऐसे नट फंसता है, उस वाले हिस्से को बाहर रखेंगे। थोड़ा सा इंजन ऑयल इसमें लगा के यहाँ से पिन को डाल देंगे। हमारी पिन लग गई। इधर भी राकर को डालेंगे, पिन में ऐसे फंसाएंगे, इंजन ऑयल थोड़ा सा लगाएंगे ऐसे,
डाल देंगे। हमारे दोनों रॉकर लग गए। अब लगाएंगे इस वाली प्लेट को। इसमें लगता है एक पाइपिंग, उसको लगा के और यहाँ पे कर देंगे बंद। ठीक है, हमने पैकिंग को इसमें लगा के इस वाली प्लेट को बंद कर दी। तो दोनों हेड ब्लॉक हमारा हो गया तैयार। अब इसको गाड़ी इंजन में मतलब फिट करेंगे। अब इंजन में ब्लॉक को बिठाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे पहले तो अपना 2 पिन डावल रहता है, इसको आपको लगा लेना है। उसके बाद डालेंगे हम पैकिंग को। पैकिंग हमने डाल दिया। ये अपनी ओरिंग जो यहाँ पे लगती है, यहाँ पे इसको भी लगा देंगे। ये हमारा ब्लॉक जिसमें हमने पिस्टन को सेट किया था, और इन वाले निशान को, इन दिख रहा है ना, उसको आपको टॉप पे मतलब ऊपर रखना है। ऐसे डाल देंगे। पिस्टन को हमने कनेक्टिंग रॉड में फंसा दिया। यहाँ पे कपड़ा लगाएंगे, इस वाले लॉक को यहाँ पे लगा देंगे। बैठ गया। ठीक है, पिस्टन पे यहाँ पे हाथ लगाएंगे, ब्लॉक को ऐसे लेफ्ट राइट करके पूरा बिठा देंगे। ब्लॉक हमारा बैठ गया। ब्लॉक हमारा लग गया। इसमें अभी इस वाले नट को यहाँ पे लगाएंगे। सबसे पहला काम है, इसको लगाएंगे। फुल टाइट नहीं करेंगे, ऐसे पूरा फंसा देंगे और इसे ढीला रहने देंगे। बोल्ट हमारा लग गया। उसके बाद टाइमिंग चेन को इसमें डाल देंगे यहाँ से। टाइमिंग चेन को हमने लगा दिया। ये अपना टेंशनर गियर इसको भी लगा दिया। अब इस वाले रोलर को लगाएंगे यहाँ से डालेंगे। ये रहा अपना रोलर बोल्ट। इसमें रहता है एक वार्सल, इसको आपको ज़रूर लगाना है। नट हमारा बढ़िया करके लग गया। हमने टाइमिंग चेन को लगा दिया, यहाँ पे रोलर लगा दिया। अब यहाँ पे दोनों पिन डावल को लगा दिया। उसके बाद अभी इस वाली पैकिंग को लगाएंगे। मतलब हर एक चीज़ को बता रहे हैं कहाँ पे कैसे लगेगा। ठीक है, पैकिंग हमारी लगी। अब हेड को लगाएंगे। ये रहा अपना हेड, इसमें हम वाल फिट किए थे। ठीक है, इसको भी हम ऐसे हेड भी हमारा लग गया। अब इस पर पैकिंग लगा के एक रहती है प्लेट, उसको कर देंगे बंद। पैकिंग हमने लगा दिया। अब इस वाली प्लेट को लगा के बंद कर देंगे। इस प्लेट में आपको क्या देखना है, यहाँ पे लिखा रहता है एक्सिट। अभी रुक 1 मिनट, मतलब आप देख, ये इस वाले निशान को आपको देखना है। इस वाले निशान को आपको नीचे रखना है, ऐसे नीचे की तरफ रखेंगे बस। अब इसके बाद इसमें लगेगा 4 वार्सल। आपको ध्यान देना है, एक वार्सल वो तांबे का रहता है। ठीक है, तो वो तांबे वाला वार्सल इस वाले स्टेट में लगेगा, क्योंकि इस वाले स्टेट से हमारा इंजन से ऑयल पंप के द्वारा
इस स्टेट के द्वारा यहाँ पे आता है हेड पे, ठीक है। तो यहाँ पे तांबे वाले वार्सल को लगाना है, बाकी 3 लोहे वाले को आप किसी भी जगह पे लगा सकते हैं इन तीनों स्टेट में। ये वाला यहाँ पे, ये वाला यहाँ पे। बोल्ट में आपको कुछ नहीं देखना, बस ऐसे लगाना है। एक और नट जैसे हमने ब्लॉक में लगाया था, यहाँ पे लगाया था, उसी के जैसा दूसरा नट यहाँ पे लगेगा। इसको भी हम लगा देंगे। उसके बाद सारे नट टाइट करके आपको सीधा टाइमिंग को दिखाएंगे कि टाइमिंग को कैसे मिलाया जाता है। हमने सारे नट को टाइट कर दिया, ठीक है, हेड का। और टाइपिट को अभी लूज ही किया है, अभी थोड़ा रमा करके तब इसको बढ़िया से सेट करेंगे। अब टाइमिंग को समझ लेते हैं। इस जहाँ पे अपना मैग्नेट लॉक रहता है, इस वाले हिस्से को सीधा इधर की तरफ रखेंगे और इस वाले पॉइंट को यहाँ से मैच कराएंगे, इस वाले पॉइंट से। अभी हमने लगाया है, इसमें अभी नट वट नहीं लगाया, ठीक है। तो अगर ऐसे रहेगा तभी हमारी गाड़ी की परफेक्ट टाइमिंग रहेगी। अब सारे नट को लगा, ठीक है। इसको चेक करना है यहाँ पे पेट्रोल डाल के। अगर पेट्रोल मतलब आप डालेंगे इसमें भरा रहे तो समझो पुश पंप ठीक है। अगर पेट्रोल पूरा नीचे से निकल जाए समझो ये ख़राब है। ऐसे इसको चेक किया जाता है। इसमें एक रबड़ रहता है, ये वाला। इसको नीचे से इसे यहाँ से डालेंगे और यहाँ ऊपर से रबड़ को लगा देंगे। और ये अपनी नई स्प्रिंग, इसको भी यहाँ से डाल देंगे। और ये इसका नट, इसमें एक वार्सल रहता है जस्ते का, इसको आपको लगा देना है। ऐसे लगा के मैंने पुश पंप को भी लगा दिया, यहाँ पे टाइट कर दिया नट को। अब इस वाली प्लेट को लगा के यहाँ कर देंगे बंद। अब इस प्लेट में आपको ओरिंग लगाना है और यहाँ पे जहाँ पे स्क्रू प्लेट का लगता है यहाँ पे भी ओरिंग लगता है। वो कैसा रहता है, ऐसे रहता है छोटा छोटा। तो इसको आपको ज़रूर लगा देना है। कई मिस्त्री नहीं लगाते, फिर यहाँ नट्स के बगल से इंजन ऑयल लीक करता है, ठीक है। तो आपको इसको भी लगा देना थोड़ा थोड़ा। बाउंड ग्रिप ऐसे लगा के इसको यहाँ पे चिपका देंगे। हमने ओरिंग लगा के चिपका दिया। अब इसमें भी नया ओरिंग लग गया। अब तो हल्का, बिल्कुल हल्का सा ऐसे बाउंड ग्रिप लगा के ढक्कन को बंद कर देंगे, प्लेट को बंद कर देंगे। हमने ओरिंग लगा के दोनों स्क्रू लगा के इसको प्लेट को कर देंगे बंद। यहाँ पे फिर एक और ऑयल सील रहती है, ये बड़ी वाली, इसको लगा देंगे। हमने सेल्फ चैन को भी लगा दिया, सेल्फ को वहाँ से टाइट कर दिया, पीछे से मैग्नेट को लगा दिया, टाइमिंग को मिला दिया। अब यहाँ पे मैग्नेट कॉइल को लगा के कर देंगे बंद, ठीक है। अब इसके बाद सीधा आपको इंजन की आवाज़ को सुनाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं हमने इंजन को गाड़ी पे चढ़ा दिया, टैंक वगैरह सब लगा दिया है। अब गाड़ी को करेंगे स्टार्ट। स्टार्ट करो भाई। आप इंजन की आवाज़ को सुन सकते हैं, कितना बेहतर हो गया, ठीक है।